नहीं नहीं जल्दी पे। ये हमारा एक दोस्त है जी, शहबाज, मलक शहबाज, टेलर मास्टर। इसकी ये जनाब परिंदों वाली फैक्ट्री है। आला किस्म के यहाँ कबूतर मिलते हैं और बहुत बहुत महंगे कबूतर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। देख रहे हैं ना आप, ये है जगह जो है जहाँ बच्चे निकालते हैं, ब्रीडिंग सेटिंग। ये और ये एरिया जो है ना, ये देख लें, बहुत अच्छी किस्म के परिंदे हैं। ये देख रहे हैं जेड़े ना सारे उधर आ रहे। ये हमारे भाई हैं जिनकी ये कबूतरों वाली माशाल्लाह। ये देखो, ये कौन सा एरिया जी? ये बड़े कबूतर है। ये देखो जी, ये काम बहुत महंगा हुआ है। ये आम बंदा ये इतना काम अफोर्ड नहीं कर सकता। ये दिल गुर्दे की बात है जी। शौक का कोई मूल नहीं है जी। ये ऊपर कौवे दौड़े हुए हैं जी। ये कबूतरों के बच्चे हैं जी। ये बच्चे हैं। ब्रीड है हमारी, बच्चों की अभी हमने करवाई है। ये भी बच्चे हैं हमारे, ये भी हमने ब्रीड करवाई है। ये भी ब्रीडिंग वाले बच्चे हैं जी। माशाल्लाह ये ख़ानदानी हैं, नस्ली बच्चे हैं ये, और बहुत महंगे हैं। ये काले भी हैं, गदरे भी हैं, वाइट भी हैं। देख रहे हैं ना।
अब बाकी ये खुमरे भी बनाएंगे इंशाल्लाह। ये हमारा जी लालिया शहर है जी, ये मज़ाफ़ात है साइड का। आज बहुत धुंध पड़ी हुई है, मौसम बहुत ठंडा है। ये बांसों की फैक्ट्री साथ है, ये खाना बदोश लोग बैठे हुए हैं। इस भाई को तो सर्दी लगती नहीं, ये बहुत मोटा बंदा है जी। ये इनका कारोबार है जी परिंदों का। और वैसे तो ये टेलर मास्टर सुपर हिट हैं, लेडीज़ टेलर मास्टर। चनाब नगर में इसका अपना बुटीक है, वहाँ काम करते हैं। ये हमें तो सर्दी लगा, हमने 3-4 जैकेटें लगाई हैं, उसने एक भी नहीं लगाई।